हेलो गाइस, होम इलेक्ट्रॉनिक्स की और एक न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो आज की वीडियो में एक और एम्पलीफायर लेकर के आया हूँ और इसका एक कम्युनिटी पोस्ट भी किया था कुछ दिन पहले। तो आज वो आ चुका है एम्पलीफायर। तो चलिए गाइस, इसका पहले अनबॉक्सिंग से स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। मैं स्टार्ट करता हूँ। तो गाइस, मैं जो है बहुत तेज़ी से इसको अनबॉक्सिंग कर लेता हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा पैकिंग है मुझे लग रहा है। तो गाइस, ये ऊपर की कवर हमने निकाल लिया है। तो ये देख सकते हो पूरा बबल रैप में रैप किया गया है ताकि कोई डैमेज ना हो। वैसे पैकेजिंग तो सही है और ब्रांड का नेम बॉक्स के ऊपर में लगा हुआ है। तो इसको भी मैं खोल लेता हूँ जल्दी से। So guys, this happens to be the Beats और ये इसका मॉडल नंबर 995। तो कुछ ऐसा दिखने में है सामने से। तो कंपनी ने जो है थोड़ा बहुत ग्राफिक्स में काम किया है, जो ब्रांड का नेम है तो उसमें जो है थोड़ा सा बढ़िया लग रहा है। और इस इधर जो है वॉल्यूम नॉब्स की तरफ नीचे जो है म्यूज़िक का सिंबल दिया हुआ है। तो ये सब सही लगता है देखने में। तो देख सकते हो गाइस, ये स्पेक्ट्रम लाइट ये डीबी का, लेकिन ये कैसे काम करता है आपको मालूम ही है। ये डीबी नहीं दिखाता है बिल्कुल भी। और यहाँ पे सिलेक्टर, यूएसबी, डीवीडी, माइक, तो जो भी आप दबाओगे तो उसमें ये सिलेक्ट हो जाएगा। पावर ऑन ऑफ बटन, इधर ब्रांड का लोगो, दो माइक, लेकिन दोनों एक साथ ही कनेक्टेड है तो एक माइक। और ये मेन बेस, ट्रेवल। तो इसमें जो है आपको जो नॉब दिया हुआ है वो वाइट कलर का दिया हुआ है, ब्लैक एंड वाइट। तो थोड़ा सा सही लग रहा है। वैसे ये प्लास्टिक का है। अगर किसी को लगेगा कि ये स्टील का है तो स्टील का नहीं मिलेगा आपको, जबकि स्टील का देना चाहिए था इनको। और ये लिमिटर, मैक्स और ये मिनिमम। तो गाइस, सामने से कुछ इस टाइप का देखने को मिलता है। अभी मेरे पास सेम टू सेम ऐसा ही एक एम्पलीफायर है। वो पता नहीं एबोडास ना किसी का भी है, तो पता नहीं किसने किसका कॉपी किया है। दोनों सेम टू सेम एक ही है, बस कलर का थोड़ा बहुत फ़र्क है। और ये 150 रुपये का ब्लूटूथ पैनल, ये आपको मार्केट में 150-150 में मिल जाता है। वही इन्होंने चिपका दिया है। ठीक, अभी आपको साइड से भी दिखा दे रहा हूँ मैं। तो साइड से देख सकते हो वेंटिलेशन बना हुआ है। और अंदर अगर मैं बोर्ड की बात करूं तो वही सदाबहार 3055 का बोर्ड लगा हुआ है 200-250 में जो आता है मार्केट में।
8 ट्रांजिस्टर लगा हुआ है। तो मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से इनमें से 4 ही जो है ऑडियो को एम्पलीफाई करता है, बाकी बस ऐसे ही दिखाने के लिए। तो ये चीज़ें जो है गाइस मुझे एक टाइप का गिमिक ही लगता है कि 8 आपने दे तो दिया, काम बस 4 ट्रांजिस्टर करता है। तो क्या मतलब देने का, देना है तो 4 ही दीजिए, लेकिन बढ़िया दीजिए। इनका क्या मतलब है मुझे नहीं पता। हीट सिंक वही है गाइस, सदाबहार जो आता है पतला सा, जो कि 2 मिनट के अंदर गर्म हो जाता है। और यहाँ पे स्पीकर कनेक्टर या फिर स्पीकर सॉकेट दिया गया है। और ये आपको RCA कनेक्ट करने के लिए एंटेना, पावर केबल, मेंस 230 वोल्ट। और इसकी क्वालिटी भी जो एम्पलीफायर का प्राइस है उसको जस्टिफाई नहीं करता है। और अगर मैं चेसी की बात करूं तो गैस ये थोड़ा मजबूत है। जो मेरे पास पहले से है एम्पलीफायर पड़ा हुआ है उससे थोड़ा सा मजबूत दिया है इन लोगों ने। तो शायद उसी चीज़ का ये लोग पैसे ले रहे हैं, नहीं तो बाकी तो गाइस घटिया सामान लगा हुआ है अंदर। तो गाइस मैंने कनेक्शन कर लिया है और इसको नीचे रख दिया है कंपैरिजन के लिए। डिट्टो दोनों सेम टू सेम है। अभी किसने किसका कॉपी किया है मुझे नहीं पता। पहली बार ये ऑन होने जा रहा है गाइस, बस फट ना जाए। फट गया तो मेरा चूना लग जाएगा। तो गाइस ऑन तो हो गया ब्लूटूथ। ये था इसका वीडियो। साउंड टेस्ट मैंने करके दिखा दिया आपको। साउंड क्वालिटी गाइस सेम है जैसा इसका था। ये 100 वाट का था तो जो है वॉल्यूम आपका यहाँ तक जा रहा था। तो जैसे ही इसका वाटेज बढ़ेगा ये वॉल्यूम का परसेंटेज भी कम होने लगेगा। ठीक। और ठीक है गाइस, बेस टेबल जो नॉर्मल होता है इन एम्पलीफायर का वैसा ही है, कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है नहीं। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है तो इसका प्राइस, तो प्राइस इसका सुन के जाना। तो इसका प्राइस गाइस मैंने इसको फ्लिपकार्ट से बाय किया 3012 रुपये। ठीक, इसका प्राइस है। और अभी ख़रीदना चाहिए कि नहीं, तो गाइस अगर आप पैसा बचाना चाहते हो तो इसको बाय कर लो, क्योंकि अंदर का सामान दोनों का सेम है। तो इस पे 3000 देने से अच्छा इसको 2600 में खरीद लो। 400 रुपये आपका बच जाएंगे, तो उससे जो है आप इसको मॉडिफाई कर पाओगे। ठीक, जैसे कि मैंने किया है। तो बस यार आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। और अभी के अभी चैनल को फटाफट सब्सक्राइब करो ऐसे ही वीडियोस के लिए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।